दोस्तों, मैं डॉक्टर एस एल पारक इंदौर, क्लासिकल एंड इनोवेटिव होम्योपैथी इलाइट स्टडी सर्कल की ओर से आपका स्वागत करता हूं। आज हम एक ऐसी दवा के बारे में समझेंगे जो उपयोगी बहुत है परंतु फिर भी कम उपयोग की जाती है, क्योंकि इंसान के अंदर की जो भावनाएं हैं उसको पढ़ना, उसको समझना और मेडिसिन को किस तरह से निकाल के लाना, वो हम एक केस के माध्यम से समझेंगे। ये केस एक ऐसे व्यक्ति का है जिसके जीवन में एक तरह से उथल पुथल महसूस होती है। वो व्यक्ति हर तरह से उस मैटर में अपने आप को जिम्मेदार मानता है। ऐसे बहुत सारे लोगों में होता है जो बहुत रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जो बहुत ड्यूटी बाउंड होते हैं, जो ड्यूटी कॉन्शियस होते हैं, जो कुछ करना चाहते हैं अपनों के लिए, समाज के लिए, परिवार के लिए, लेकिन किसी कारण से यदि नहीं कर पाते या करते हुए भी उन्हें ऐसा महसूस होता है तो ऐसे लोगों में एक अपराध बोध की भावना आ जाती है। इसीलिए हमने इस केस का शीर्षक दिया है MI an offender। बिफोर स्टार्टिंग द केस we one by one at every step we try to learn the deepest thinking of the case। ye is a male patient, he is around 43 years and he is service person, okay। But the chief complaints are swelling in soles and ankle accompanied by pain in knees, difficulty in standing at morning, difficulty in folding arms due to pain in the wrist, numbness in the hand due to the cold air and pressure, pain below upward in left side to upside down in the right side, मतलब लेफ्ट साइड से पेन नीचे से ऊपर आ रहा था और राइट साइड में ऊपर से नीचे जा रहा था। यहाँ पे दो तीन चीज़ें हमें देखने में मिली। देर इज ए नमनेस इन द हैंड ड्यू टू कोल्ड एयर एंड प्रेशर, ओके। वी कैन कंसिडर दिस केस इन रूमेटॉइड अर्थराइटिस इन gout or we can say it is a simple pain। Now I ask the patient various questions and I start with what problems do you have। Patient answer me there is difficulty in walking due to swelling in soles an ankle, it is painful, he was not able to walk freely, pain in knees in morning after waking causing difficulty in walking, my hands do not fold due to pain, there is problem in folding the hands, I have to move it again and again, he moves his hands again and again, then there is some kind of motion in his hands, numbness in the right upper limb due to draft of air and pressure, the problem are since 1 to 2 months, then again I ask how did the problem start, and patient says it started with high fever,
fever was accompanied by chills. After that, the problem started. Problem started from right side to left side. Then further I asked him, do you have any stress? Then he answered, my mother expired on 5th November from cancer. And my problem started from 10th November. Then I asked him, what did you felt due to stress? I was unable to do anything for my mother. She collapsed suddenly. And see here the main journey of case has started. When her mother was collapsed suddenly, and the patient was thinking, I was not able to do anything for my mother. Now, our journey moved further. Then I asked him, how did it affect you? Patient said, it was a sudden shock for me, and it was not expected. I am alone. I tried my best. I went to many places for her treatment. God has done wrong with me. My destiny didn't help me. Here the word shock. It means now we can start our thinking process. There are many remedies belong to shock. And the main remedy is ignatia. So, whether our patient belongs to Ignatia from family Loganiasi. Okay, we will see it further. Then I ask him, what do you mean by I am alone? There is feeling of alone also here. Patient says she knew all customs, relations regarding my family behavior, my family atmosphere, my family attitudes, but still I am unaware about all these customs and relations. Then I ask him, how this affects you? Patient said, will I be able to follow all customs and maintain all relations in the manner she did? Can I continue it? Then I ask him, what else comes in your mind? Patient said, I feel isolated. Very many words the patient one by one is giving to us. Alone, now isolated. I feel isolated. Everything is changed. If I came late from office, my mother didn't sleep. There was a caretaker for me. But now I am alone. I am isolated. My mother waited for me and used to tell the whole routine. She ready to tell me. Now nothing happens. Then I asked him, what do you like to eat and drink much? Patient replied, sweets, live water and cold drinks. Again I asked him, tell me about your thirst. He answered, very few glasses. Then I asked him, do you help others? I always have a helping hand for my friends and relatives, it's my duty. Then further, I carry this case taking and I ask him, tell me about duty. Any kind of work by which I can help others. Duty means here, how can I help others? To my friends, to my relatives, to the known person, to the neighbors, etc. etc. What grief you had due to mother's death?
आई डिड एवरी पॉसिबल एफर्ट टू सेव हर, दिस रिलेशंस आर ऑफ नो यूज, आई डिडेंट इवन वीप ऑन डेथ ऑफ माई मदर, ऑल पीपुल सेड यू आर एल्डर, एवरी रिलेटिव्स एंड एवरी फॉलोअर्स ऑफ माई मदर्स एडवाइज मी बिकॉज ऑफ यू आर एल्डर तो यू शुड कीप सम स्ट्रेंथ इन साइड यू एंड इट इज योर ड्यूटी. आई थिंक आई हैव डन रॉन्ग बिकॉज ऑफ टेकिंग डिसीजन फॉर सर्जरी ऑफ माई मदर. देन आई थिंक ओवर ऑल द कंप्लीट मैटर एंड आई राइट अ सेंटेंस आई कुडंट डू फॉर माई मदर बिकॉज देट वॉज द मेन फीलिंग ऑफ अवर पेशेंट. आई कुडंट डू एनी थिंग फॉर माई मदर. नाउ बिहाइंड दिस वर्ड वॉट आर द रूब्रिक्स आफ्टर लिसनिंग द कंप्लीट फीलिंग ऑफ अवर पेशेंट एंड द रूब्रिक केम आउट्स रिप्रोचिंग वन सेल्फ. Elements from grief, elements from emotions, remorse, anxiety of conscience, brooding over grief. Now, we try to understand one by one. Reproaching oneself. Patient अपने आप को धिक्कारता है. There is lot of emotions with this feeling. An anxiety of conscience means conscious means a kind of feeling by the inner heart where person feels I am wrong, I cannot do anything for my mother and I am really culprit for my mother, like that. खुद को ऊपर दोषारोपण करना, खुद को बुरा भला कहना, एक क्राइम की फीलिंग होना. एक वायलेशन की फीलिंग होना, स्पेशली अगेंस्ट मोरल और पेनल लॉ, लाइक दैट. योर माइंड रिपीटेडली अवेयर यू this work is really wrong from this point. You could not fulfill your duty. You have done wrong. That's why I was feeling alone. Again, I think I am alone. What do you mean by this? Delusion, he is alone in the world. मैं दुनिया में अकेला रह रहा हूँ, मेरा कोई नहीं है. एंड इवन आई डिडंट वीप एंड दैट शोज अनडेमोन्स्ट्रेटिव ग्रीप. रिपीटेडली वेन दिस काइंड ऑफ थॉट्स or in his mind, he was with the unhaunted thoughts. He was feeling that thoughts repeatedly and weeping silently along with this problem.
फिर वो सोचता था कि कैंसर हो तो ऑपरेशन नहीं करवाना चाहिए, यही मेरी गलती थी, क्योंकि यहाँ प्रॉब्लम ये थी कि उसने अपनी मदर का ऑपरेशन करवा दिया था। उसको बार बार यही लग रहा था कि यदि मैं ये ऑपरेशन नहीं करवाता तो शायद मेरी माँ और ज़्यादा दिन जिंदा रह सकती थी। बट एट पर द एडवाइज ऑफ डॉक्टर्स ही वेंट फॉर सर्जरी। बट आफ्टर द डेथ ऑफ हिज मदर ही थिंक्स आई एम अ कल्प्रिट एंड ही रिप्रोचेस हिमसेल्फ, फील्स ही हैज डन रॉन्ग, ही हैड डन अ क्राइम एंड देयर इज द ग्रेटेस्ट सैडनेस एज ए बीइंग द ग्रेटेस्ट क्रिमिनल। After complete case taking, these are the rubrics: reproaching oneself, elements from grief, elements from emotions, remorse, brooding over grief, brooding over imaginary grief, anxiety of conscience. He is alone in the world, weeping silently, grief silence, delusion he has done wrong, delusion he had committed a crime, delusion as if being the greatest criminal, and earlier we have already seen the problem is because of cold air. So we took the rubric cold air aggravation, desire for lemonade, and after repertorizations, the remedy came out is cyclamen europium. Cyclamen belongs to family Primulaceae. And the miasma is leprosy. Why leprosy? We will see it further. Cyclamen europium is a very useful remedy. But we are not able to use it frequently because we don't have time for complete case taking, and we are not ready to listen our patient's inner feeling. I think this is our big lacuna during case taking. So what are the keywords of cyclamen? Now, anxiety of conscience, self reproaches, guilt, silent grief, no thirst all day, aversion and aggravation fate, aversion beer, bread, butter, fate and rich food, sensitive to cold and cold air, aversion to beer, bread, butter, fate and rich food. We can confuse with pulsatilla. No thirst all day, again we can confuse here with pulsatilla. Pulsatilla is mild, gentle and submissive female. But nowadays, in our practice, what I have seen, pulsatilla mostly useful for male faculties also. Because there are many pulsatilla male members. But actually we have fixed our mind for
पल्सिटिला, दैट पल्सिटिला इज अ रेमेडी फॉर फीमेल. Creus acid drinks, lemonade and salted fish, milk in breast, after menses in non-pregnant women, sleep prolonged in the morning. If we talk at a level of physical and generalities, then we see cyclamen is a chili pulsatilla. If you compare its natrum, if you compare its feeling, then it looks like an atramure. But if we see its duty and responsibility, then it looks like a aurum metallicum. Because of cyclamen is a chili, while pulsatilla is hot. That's why we can call it chili pulsatilla. Cyclamen is a person in his whole life. He behaves on his conscience. And along with this, there is suppressed grief. Now, more peculiar rubric of cyclamen. Great troubles had just come over him. Already, cyclamen person thinks about the future. Children are attached to the father. Aversion to going out. In this lockdown situation, many cyclamen persons are never like to go out. They don't like to keep their foot outside the door of their house. Sadness with weeping. Delusion. Objects waver. And delusion, everything turned. उनको महसूस होता है कि सारी सिचुएशन बदल गई है, सब कुछ चेंज हो गया है. साइक्लामेन हमेशा अपने आप को दोषी मानता है और अपने स्वयं का तिरस्कार करता है. अपने आप को धिक्कारता है, स्वयं को निंदनीय मानता है. या यूं कहे कि स्वयं को भला बुरा कहता है, क्योंकि उसको यह लगता है कि उसने अपने कर्तव्य का वहन ठीक ढंग से नहीं किया गया है, किया है, और इसीलिए वो सारी बातों के लिए स्वयं को जिम्मेदार मानते हुए अपने आप को सबसे अलग थलग करने की ठान लेता है. एंड दिस एक्चुअली सेल्फ रिप्रोचेस एंड डिजायर फॉर सॉलिट्यूड. देयर इज डिल्यूजन, ही हैज नेग्लेक्टेड और शी हैज नेग्लेक्टेड her duty. Self reproaches, desire for solitude and neglection of duty, feeling of neglecting his duty, these are the three main trio of cyclamen. Cyclamen हमेशा सोचता है कि वो दुनिया में बिल्कुल अकेला है और हर व्यक्ति उसे कष्ट पहुंचा रहा है. Silent weeping, cyclamen मन ही मन बहुत रोता है और सोचता है कि उसी कारण से उसके पेरेंट्स के बीच डिवोर्स हो गया है. इफ देयर इज हिस्ट्री ऑफ डिवोर्स इन हिज फैमिली, ही थिंक्स बिकॉज ऑफ हिम इट हैपेंड. साइक्लामैन हमेशा अपने आप को अपराधी मानकर चलता है. Delusion that he is a criminal. और इसी कारण से वो बाहर निकलना भी बंद कर देता है, क्योंकि वो अपने आप को त्यागा हुआ महसूस करता है. Going out, aversion to.
डेजर्टेड फोरसेकन फीलिंग एंड अनडेमोन्स्ट्रेटिव ग्रीफ लाइक इग्नेशिया। इसीलिए उसको अपने भविष्य के बारे में बहुत सारे विचार आने लगते हैं, थॉट्स प्रोफाउंड अबाउट हिज फ्यूचर। अकॉर्डिंग टू राजन शंकरन, हम अगर देखें फैमिली प्राइमोल्यूसी में, सेंसेशन अनेबल टू मूव बिकॉज ऑफ पैरालिसिस, प्रेशर एंड लेम सेंसेशन, ये तीनों सेंसेशन मोस्ट प्रोमिनेंट फैमिली प्राइमोल्यूसी में और रेमेडी साइक्लामेन में होते हैं। क्योंकि इन्हीं सेंसेशन के कारण वो अपने आप को गति देने में असमर्थ होता है, वो एकदम से बाहर ही नहीं निकलता है, वो अंदर ही रहता है, वो अपने आप को अलग कर लेता है। मानसिक संतरास के कारण या बहुत ज़्यादा प्रोफाउंड थॉट्स के कारण, ग्रिप के कारण उसको लेमनेस आ जाती है। लेमनेस मीन्स लूलापन, जिससे कि वो चलने में, सोचने में अपने आप को असमर्थ महसूस करता है, अर्थात गति नहीं कर पाता है, और यहीं आगे चल के पैरालिसिस की अवस्था में बदल सकता है या बदल जाता है। अब वो चाहे जितना भी प्रेशर लगाकर चलने की कोशिश करें, बट देर इज नो इम्प्रूवमेंट ही कैन फील। सो द पैसिव रिएक्शन हियर मीन्स आफ्टर कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ दीज काइंड ऑफ फीलिंग, वी कैन सी द पैसिव रिएक्शन स्लगिशनेस, एवर्जन टू गोइंग आउट, एमुलेटेड इन हाउस, कन्फाइंड एंड नॉट मूविंग। What are the active reactions? Motion ameliorate, desire to travel, continuous motion amelioration, desire to move, industrious activity. In compensation, happy in a small space. And the main sensation of cyclamen is he is condemned to a restricted space. Now, how can we understand cyclamen? He has done something wrong. Means cyclamen हमेशा अपनी जिंदगी की darker picture बताता है। He has not done his duty and something bad has occurred as a result. He feels solely responsible for what has happened and feels like a criminal. साइक्लामैन को ऐसा लगता है जैसे कि उसने कोई बहुत ज़्यादा अपराध किया है और उसे हमेशा अपनी गलती का बोध होते रहता है। He always point out an even darker picture of the situation, adopting a guilt-ridden मी कल्पा एटीट्यूड। वो तिल का ताड़ बना लेता है, वो छोटी सी बात के लिए भी अपने आप को अपराधी बताता है। वो सोचता है कि वास्तव में मैंने गलत किया और इस गलती के लिए मैं ही जिम्मेदार हूँ। बार बार उसके दिमाग में ये विचार आता है, वो बार बार ये सोचता है। मीन्स गिल्ट रिडन, वो अपराध से भरपूर होता है। ग्रांट जार्ज ने लिखा है, टेंडेंसी टू पेंट एन इवन डार्कर पिक्चर ऑफ द सिचुएशन, एडॉप्टिंग अ गिल्ट रिडन मी कल्पा एटीट्यूड। दिस इज द डार्कर साइड थिंकिंग ऑफ साइक्लामैन। एंड दिस slogan has narrated in Franz Vermeulen Prisma. इसी कारण से वो अपने आप को सेक्लूड कर लेता है
उसको अच्छा भी जब लगता है जब वो अपने आप को गलत समझते हुए इस परिस्थिति से, इस सिचुएशन से अपने आप को हटा लेता है, वो चुपचाप बैठ कर रोता है और सोचता है कि वो अकेला है और दुनिया में हर कोई उसके पीछे पड़ा हुआ है। साइक्लामैन हमेशा अपनी जिंदगी को बहुत साफ सुथरा रखना चाहता है, वो जिंदगी में बिना दाग धब्बे लिए हुए जीना चाहता है, परंतु समस्या यही है कि फिर भी कोई ना कोई दाग लग ही जाता है और उसकी गलतियां उजागर हो जाती है। जैसे कि गाना है ना, लागा चुंदरी में दाग छुपाऊं कैसे। अब बोरिक में लिखा है, टेरर ऑफ कॉन्शियंस ग्रीव्स ओवर निग्लेक्टेड ड्यूटी, डिप्रेशन विद सोबिंग, डिजायर टू बी अलोन। नाउ हम लेप्रोसी मियाज़म की ये मेडिसिन है, हम इसको कैसे समझेंगे? इन लेप्रोसी मियाज़म में की मेन थीम है लोदिंग ऑफ लाइफ, लोदिंग फॉर सेल्फ, स्वयं से निराश होना व्यक्ति का, अशेम्ड, अबंडेंड, ऐसा लगता व्यक्ति को जैसे उसको अलग करके रख दिया गया हो। जैसे कि रेलवे में हम देखते हैं कि अबंडेड स्पेस, मतलब वैसे रेलवे के जो बोगीज होती है या जो डब्बे होते हैं जो काम नहीं आते और उनको कैसे अलग रख दिया जाता है, तो ऐसी फीलिंग इसको आती है, त्यागा हुआ महसूस करता है, या तो वो खुद ही अलग हो जाता है या अलग समझता है। हेट्रेड, उसको अपने आप से नफरत हो जाती है, डिस्पाइज्ड। एंड लेप्रोसी मियाज में कम्स बिटवीन ट्यूबरकुलर एंड सिफिलिस, मतलब एक तरफ देखे तो सब कुछ खत्म हो गया, एक तरफ देखे तो इतना प्रेशर में जीना पड़ रहा है, तब लेप्रोसी का इमर्ज होता है कि इंसान अपने आप को अशेम्ड फील करता है, डिस्पाइज फील करता है, नफरत से भर जाता है, डिसगस्टिंग की फीलिंग आने लगती है, इसीलिए वो या तो हटा दिया जाता है या स्वयं हट जाता है। नाउ पैथोलॉजिकल टाइप ऑफ लेप्रोसी, लेप्रोमेटस लेप्रोसी, ट्यूबरकुलाइट लेप्रोसी एंड इंटरमिटेंट लेप्रोसी। ड्यूटी इज रिलेटेड विद दिस ट्रायो, क्राइम, रिमोर्स एंड ग्रीफ। नाउ तो व्हाट इज एक्चुअल थीम ऑफ द साइक्लामैन, टेंडेंसी टू पेंट एन इवन डार्कर पिक्चर ऑफ द सिचुएशन, एडॉप्टिंग अ गिल्ट रिडन मी कल्पा एटीट्यूड। साइक्लामैन, दीज आर द फिजिकल सिम्टम्स, नेक पेन इज बेटर फ्रॉम बेंडिंग बैकवर्ड लाइक दैट, स्वोलन लीड्स मेनली अपर लीड्स, सेंसेशन ऑफ स्वेलिंग, स्ट्रेबिसमस लेफ्ट टर्न्ड इन, दिस इज द की फीचर ऑफ साइक्लामैन, विजुअल डिस्टर्बेंस, डिप्लोपिया, कन्वर्जेंट स्ट्रेबिसमस, डीम विजन, फ्लिक्रिम, ग्लिटरिंग, ब्लैक स्पॉट्स, स्पार्क्स, ग्लिटरिंग निडल्स एंड स्टार्स। साइक्लामैन को तारे चमकते हुए दिखते हैं, निडल चलती हुई दिखती है, एक चमक सी लगती है, ब्लैक स्पॉट दिखते हैं, तारे दिखते हैं, ये साइक्लामैन में हम खास करके पेशेंट्स हमको कंप्लेन बताता है। ग्रेट टायर्डनेस स्पेशली इन मॉर्निंग, स्लीप्स यूजुअली लॉन्ग इन मॉर्निंग, मोर टायर्ड इन मॉर्निंग ऑन वेकिंग, बहुत तकलीफ रहती है सुबह ही, उसको बहुत ज़्यादा थकावट लगती है साइक्लामैन को। माउथ टेस्ट साल्टी, फूड टेस्ट, एवर्शन एंड एग्रेशन फेट, वर्टिगो, डिसेंडिंग एज इफ अ माउंटेन, ऐसा लग रहा है जैसे कि वो पहाड़ से नीचे उतर रहा है। आई पेन, नाइट वाइल रीडिंग इन बेड,
आई पेन बर्निंग वाइल रीडिंग इन बेड, स्ट्रैबिस्मस आफ्टर कन्वल्जन्स, कन्वल्जन आँखों का जो भींगापन है या स्ट्रैबिस्मस है वो जरूरी नहीं कि जन्म से हो। कई बच्चों में कन्वल्शंस आते हैं और उसके बाद भी डेवलप हो सकते हैं, इवन आफ्टर मीजल्स आल्सो, विजन डिप्लोपिया मॉर्निंग। नाउ व्हाट डिफरेंस बिटवीन साइक्लामेन एंड इग्नेशिया। साइक्लामेन बिलोंग्स टू फैमिली प्राइमोलियोसी वाइल इग्नेशिया फ्रॉम फैमिली लोगेनियसी। दिस इज मियाजम इज लेप्रोसी, हियर कैंसर मियाजम, कैंसर इज अ कंट्रोल गोइंग आउट अवर्शन टू, जबकि इसके विपरीत है इग्नेशिया को हमेशा ट्रेवल चाहिए। नो इनर कॉन्फ्लिक्ट बट फीलिंग ऑफ क्रिमिनल, ये साइक्लामेन का मेन है, जबकि इग्नेशिया में इनर कॉन्फ्लिक्ट है, एक अंतर्द्वंद चलता है, रोमांटिक आइडियलिज्म कॉन्फ्लिक्ट विद रियलिटी। साइलेंट ग्रीफ एंड ब्रूडिंग, इमोशन कम्स आउट इन अ साइलेंट वे, वाइल इन इग्नेशिया साइलेंट ग्रीफ एंड ब्रूडिंग इमोशन कम्स आउट इन ए स्पास्मोडिक वे, नो कॉन्ट्राडिक्शन बट ए स्टेट ऑफ कन्फ्यूजन, कॉन्ट्राडिक्टरी एंड अल्टरनेटिंग स्टेट, शेटर्ड एंड कंडेम टू ए रिस्ट्रिक्टेड स्पेस, वाइल हियर शेटर्ड टोन टू पीसेस। इग्निशिया का शौक इतना भयंकर होता है कि वह टुकड़े टुकड़े हो जाता है, जबकि इसका शौक ऐसा होता है साइक्लामेन का कि वो अपने आप को अज्ञातवास में ले जाता है, एक तरफ रख लेता है, लोगों से मिलना जुलना बंद कर देता है। इन साइक्लामेन देर इज स्लाइट फीलिंग ऑफ शॉक बट नो हिस्टेरिया, वाइल इन इग्नेशिया शॉक एंड हिस्टेरिया बोथ। आई स्ट्रैबिस्मस साइक्लामेन का मेन कैरेक्टर फिजिकल, देर इज नो स्ट्रैबिस्मस, एवर्शन टू 3B, बियर ब्रेड एंड बटर, हियर एवर्शन एज वेल एज डिजायर फॉर फ्रूट्स एंड एवर्शन टू टोबेको स्मोक। इन साइक्लामेन देर इज डिजायर फॉर लेमोनेट, इन इग्नेशिया डिजायर टू बी ब्रेड एंड बटर। इन साइक्लामेन नो थर्स्ट ऑल डे, वाइल इन इग्नेशिया थर्स्ट एक्सट्रीम। इन साइक्लामेन देर इज अलाइव सेंसेशन ऑफ समथिंग इन एब्डोमेन, एंड इन इग्नेशिया देर इज नो सच सेंसेशन। नाउ फ्रेंड्स, आई थिंक दिस इज इनफ फॉर साइक्लामेन, एंड सो इट इज नेसेसरी वी हैव टू स्टडी थोरोली ईच रेमेडी फॉर द सेक ऑफ अवर पेशेंट, सो वी कैन मेज द एग्जैक्ट सिमिनिमम फॉर द पेशेंट प्रॉब्लम्स। दोस्तों, हम आगे भी इसी तरह के आपको बहुत सारे वीडियोस देते रहेंगे, बहुत सारी दवाइयों के बारे में बताते रहेंगे, और ऐसे ही और वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल होम्यो ज्ञान को आप सब्सक्राइब करिए, उसमें आपको और भी चीज़ें मिलेगी। भविष्य में भी हम कई मेडिसिन्स के बारे में आपको बताएंगे, जो कि एक प्रैक्टिकल अप्रोच के रूप में होगा, जो कि केस के माध्यम से, ज़्यादातर कोशिश हम ये करेंगे कि केस के माध्यम से आपको बताएं, जिससे कि हम बहुत इजीली ग्रास्प कर सके, उसको समझ सके और हमारे पेशेंट के साथ अप्लाई कर सके और होम्योपैथी को निरंतर नई ऊंचाई में ले जा सके। इसी भावना के साथ थैंक यू वेरी मच।